तो ये है वीडियोकॉन की 40 इंच LED टीवी एंड इसमें जो प्रॉब्लम है कि ये कुछ समय बाद ऑटोमेटिक ब्लैक स्क्रीन शो कर देता है। जी हाँ दोस्तों, कस्टमर ने ये बताया मेरे को कि जब भी उसको चालू करता है LED को ऑटोमेटिक कभी कभी आधा घंटा 1 घंटा कभी 2 या 3 घंटे बाद ऑटोमेटिक इसकी जो स्क्रीन है वो यहाँ पर ब्लैक हो जाती है, केवल साउंड हमको सुनाई देता है। बट कभी कभी ऐसा होता है कि ये तुरंत यहाँ पर हमारी स्क्रीन यहाँ पर ब्लैक हो जाती है एंड कभी कभी यहाँ पर पूरे दिन भर यहाँ पर चलती है हमारी LED, वो यहाँ पर ब्लैक नहीं होती। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है, कैसे रिपेयर करना है, पूरा सिखाऊंगा, पूरा बताऊंगा आपको स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसको मैंने स्टेप से रिलीज कर चुका हूँ, बट यहाँ पर हमको कोई भी लाइट देखने को नहीं मिलता जो कि हमारा बैक लाइट का लाइट है। मैं इसकी स्क्रीन पर टैप भी कर रहा हूँ तो हमको कोई भी लाइट यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। तो मैं इसके बैक कवर को ओपन कर दिया हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों ये इसका मॉडल नंबर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे LED TVV KC40FH। तो ये 40 इंच की फुल HD है, ZMA की सीरीज है इसमें। तो ये है इसकी पावर सप्लाई एंड ये है इसका मदरबोर्ड। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, इसको हम करते हैं चालू करने के बाद देखते हैं कि जो हमारा फॉल्ट है वो हमारे बैकलाइट में है या हमारे डिस्प्ले पे है। तो मैं इसको लगा दिया हूँ प्लग पे एंड यहाँ पर हमारा इंडिकेटर भी चालू हो चुका है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे रेड कलर का यहाँ पर इंडिकेटर आपको दिख रहा होगा। तो मैं सोचता हूँ स्टैंड से रिलीज होने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा इंडिकेटर बंद हो चुका है एंड यहाँ पर हमारा बैकलाइट चालू नहीं हुआ है। आप देख सकते हो यहाँ पर लाइट शो हो जाना चाहिए बट यहाँ पर कोई भी लाइट शो नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम वोल्टेज को चेक करने वाले, जो हमारा बैकलाइट में जो हमारा वोल्टेज आता है वो यहाँ पर प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसको मैंने रखा हूँ 200 वोल्ट DC पे एंड सबसे पहले मैं यहाँ पर ये चेक करने वाला हूँ जो हमारा बैकलाइट का सॉकेट है उस पर कितना वोल्ट यहाँ पर आ रहा है। तो सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्रॉब को मैं रखता हूँ बैकलाइट के सॉकेट के ऊपर। तो उसका ब्लैक वाला वायर हमारा पॉजिटिव हो। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो यहाँ पर 70 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहा है, जबकि हमारा बैकलाइट यहाँ पर चालू बिल्कुल भी नहीं है। बट दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो हमारी पावर सप्लाई है वो यहाँ पर एटलीस्ट 100 वोल्ट के ऊपर यहाँ पर बनाना चाहिए। तो सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं हमारे LED में यहाँ पर कितना वोल्ट आ रहा है, 12 वोल्ट प्रॉपर आ रहा है। तो इसका मतलब वो जो हमारा डिस्प्ले है उस पर करंट 12 वोल्ट जा रहा है। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले बैकलाइट के सॉकेट को निकाल दूंगा। निकालने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर बैकलाइट टेस्टर को उसको चेक करने वाला हूँ कि जो हमारी बैकलाइट है वो यहाँ पर ओके है या नहीं है। एंड ये है हमारा बैकलाइट टेस्टर। तो इसको मैं लगाता हूँ बैकलाइट के सॉकेट के ऊपर और देखते हैं कि जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर ओके है या नहीं है, ना चालू होता है कि नहीं होता। तो मैंने यहाँ पर दोनों प्रॉप को लगा दिया हूँ। लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पर कितना लोड ले रही है, 115 वोल्ट यहाँ पर ले रही है, आप देख सकते हो। एंड जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर चालू हो चुका है। अब दोस्तों इसमें ये कंडीशन बनती है हमारा बैकलाइट यहाँ पर चालू है, प्रॉपर 115 वोल्ट यहाँ पर ले रहा है, आप देख सकते हो। एंड जो हमारा पावर सप्लाई है वो भी यहाँ पर 70 वोल्ट के ऊपर यहाँ पर वोल्टेज जाता है, वापस कम हो जाता है। तो दोस्तों इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है। अब दोस्तों कस्टमर ने ये बोला था कि कभी कभी 1 से 2 दिन यहाँ पर चल जाती है, कभी कभी 10 मिनट में ऑटोमेटिक हमारा स्क्रीन यहाँ पर बंद हो जाती है। तो दोस्तों हमारा डिस्प्ले का भी यहाँ पर फॉल्ट हो सकता है। बट दोस्तों यहाँ पर हमारा बैकलाइट चालू है, आप देख सकते हो। मैं इसको निकाल दिया हूँ यहाँ से एंड इसको फिर से यहाँ पर लगाता हूँ। यहाँ पर हमारा बैकलाइट चालू हो चुका है। बट दोस्तों जो हमारी पावर सप्लाई से यहाँ पर हमारा बैकलाइट चालू नहीं हो रहा था। अब यहाँ पर हमारा पावर सप्लाई खराब है या हमारी बैकलाइट खराब है, अब कैसे फाइंड आउट करना है मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम इसकी पावर सप्लाई का वोल्टेज यहाँ पर चेक करने वाले हैं कि जो हमारी पावर सप्लाई है उसमें कितना वोल्ट आगे तक जाता है और वापस ड्रॉप हो जाता है। तो मैं यहाँ पर रखता हूँ पॉजिटिव वाले पे एंड मैंने एक को अर्थिंग कर दिया हूँ। तो मैं इसको स्टेप बाय स्टेप रिलीज यहाँ पर कर देता हूँ। रिलीज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखना यहाँ पर कितना वोल्ट यहाँ पर शो होता है। तो यहाँ पर 149 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहा है और ड्रॉप होकर 70 वोल्ट यहाँ पर हो चुका है। तो इसका मतलब दोस्तों हमारी पावर सप्लाई यहाँ पर ओके है, बट जो हमारा बैकलाइट है वो भी यहाँ पर ओके है। अब दोस्तों इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है। तो दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है आपके साथ में कि आपका बैकलाइट यहाँ पर ओके शो होता है आपके बैकलाइट टेस्टर में एंड जबकि पावर सप्लाई भी यहाँ पर ओके शो होती है ना, प्रॉपर यहाँ पर वोल्टेज बढ़ के कम हो जाता है। तो दोस्तों आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ कि आप कैसे इस टाइप के फॉल्ट को रिपेयर कर सकते हो। तो अभी मैं इसको लगाता हूँ बैकलाइट के सॉकेट को, देन मैं इसको फिर से स्टेप बाय स्टेप रिलीज करता हूँ। रिलीज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर चालू हो चुका है, जबकि इससे पहले यहाँ पर चालू नहीं हो रहा था। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो चालू हो चुका हमारा बैकलाइट, जो कि कस्टमर ने को बताया था कभी कभी स्क्रीन में लाइट आ जाती है ना, पिक्चर यहाँ पर शो होती है और कभी कभी टोटल ब्लैक स्क्रीन यहाँ पर शो होती है। तो दोस्तों इसमें जो हमारा फॉल्ट है वो हमारे बैकलाइट सेक्शन का है। अब इन्वर्टर बोर्ड का हो सकता है यानी पावर सप्लाई का, या हमारे बैकलाइट का भी यहाँ पर फॉल्ट हो सकता है। एंड में फिर से इसको चालू करता हूँ। चालू करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 143 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है और ड्रॉप हो चुका है, जबकि इससे पहले यहाँ पर चालू हो चुका था हमारा बैकलाइट। मैंने उसको फिर से यहाँ पर चालू किया
तो यहाँ पर सेम कंडीशन हो गई। तो दोस्तों इसमें जो फॉल्ट है हमारे बैकलाइट का है। तो मैंने इसके फ्रंट फ्रेम को ओपन कर दिया हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो यहाँ पर टेप लगा हुआ है। तो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा, जब भी आप स्क्रीन को उठाओगे तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि जो आपकी स्क्रीन है वो इसके इनर फ्रेम से डिस्कनेक्ट हुई कि नहीं हुई। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो यहाँ पर टेप लगा हुआ है। सबसे पहले हमको उसके टेप को यहाँ से निकालना पड़ेगा ताकि जो इसकी डिस्प्ले है वो हमारे इनर फ्रेम से अलग हो सके। एंड यहाँ पर भी आप देख पा रहे हो यहाँ पर भी आपको टेप देखने को मिल जाती है जो कि हमारे दोनों को आपके बीच पे लगी हुई है। तो दोस्तों जब भी आप पैनल को उठाओगे उससे पहले आपको चेक कर लेना कि जो आपका दोनों कॉप है या चारों कॉप के बीच में आपको कोई टेप तो नहीं लगा है। निकालने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर पैनल को ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ अंदर का बैकलाइट। तो ये है इसकी बैकलाइट स्ट्रिप, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इसमें 4 स्ट्रिप यहाँ पर दी हुई है एंड हम इसको काउंट कर लेते हैं 3 4 5 6 7 8 9 10 11। तो इसमें 11 बल्ब की हमारी एक स्ट्रिप यहाँ पर दी हुई है। तो इसमें टोटल 4 स्ट्रिप यहाँ पर लगी हुई है। तो सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं हमारी स्ट्रिप को कि हमारे बैकलाइट यहाँ पर खराब है कि नहीं है। तो मैंने यहाँ पर ऊपर वाले पेपर को हटा दिया हूँ। हटाने के बाद दोस्तों अब मैं यहाँ पर चारों स्ट्रिप को चेक करने वाला हूँ कि हमारी कौन सी स्ट्रिप यहाँ पर खराब है। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। तो ये चालू नहीं हुआ तो मैं इसको पलटा देता हूँ। दोनों प्रॉप को पलटाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे दोनों स्ट्रिप चालू हो चुके हैं, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर हमारा कोई भी बल्ब शॉर्ट नहीं है। तो यहाँ पर कितना वोल्ट ले रही है 58.2। ओके। एंड अब मैं यहाँ पर बाकी की 2 स्ट्रिप को भी चेक कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं दोनों प्रॉप को यहाँ पर रखता हूँ पॉजिटिव नेगेटिव पे। तो चालू नहीं हुआ तो इसको मैं पलटा देता हूँ। पलटाने के बाद दोस्तों ये हमारे चालू हो चुकी दोनों स्ट्रिप। तो दोस्तों हमारे ऊपर की भी दोनों स्ट्रिप यहाँ पर चालू है, नीचे की भी हमारे दोनों स्ट्रिप यहाँ पर चालू है। एंड यहाँ पर लोड कितना ले रही है 58.2, यानी सेम टू सेम यहाँ पर लोड भी ले रही है। तो दोस्तों अब आप कैसे यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हो कि हमारा कौन सा बल्ब यहाँ पर खराब है। तो दोस्तों मैं इसको कुछ देर यहाँ पर चालू करके रख देता हूँ। चालू करने का दोस्तों हम देखते हैं कि कौन सा बल्ब हमारा ऑफ हो जाता है। तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, इसको मैं इसके मदरबोर्ड के थ्रू चालू करने वाला हूँ। यानी इसकी जो बैकलाइट है उसको मैं इसकी पावर सप्लाई के थ्रू चालू करूँगा। तो मैंने यहाँ पर कीपैड के वायर को लगा दिया हूँ ताकि मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज कर सकूँ। तो मैंने यहाँ पर बैकलाइट के सॉकेट को भी लगा दिया हूँ। लगाने का दोस्तों अब मैं इसको करता हूँ ऑन। तो ये हमारा पावर प्लग है, इसको मैं लगाता हूँ सीरीज में लगाने का दोस्तों इसको मैं लगाता हूँ प्लग पर लगाने का दोस्तों यहाँ पर आप देख पाओ जो हमारा इंडिकेटर है वो भी यहाँ पर चालू हो चुका है, आप देख सकते हो। ये इंडिकेटर यहाँ पर चालू हो चुका है रेड कलर का। तो इसको मैं स्टैंड बाय से रिलीज कर देता हूँ। रिलीज करने का दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो हमारे चारों बैकलाइट है वो यहाँ पर चालू हो चुके हैं, आप देख सकते हो, जबकि इससे पहले यहाँ पर चालू नहीं हो रहा था। अब दोस्तों आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो इसमें क्या फॉल्ट है। इसको यहाँ पर टैप भी करता हूँ बट दोस्तों यहाँ पर हमारा कोई भी लाइट बंद नहीं हो रहा है। अब दोस्तों ऐसी कंडीशन में क्या होता है कभी कभी आप यहाँ पर कंफर्म नहीं कर पाते कि हमारा बैकलाइट यहाँ पर खराब है या हमारा पावर सप्लाई में हमारा प्रॉब्लम है। तो मैंने यहाँ पर बैकलाइट को कुछ समय तक चालू करके रख दिया था एंड जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर वापस बंद हो चुका है। अब दोस्तों मैं यही कंडीशन में चेक करने वाला हूँ हमारे बैकलाइट को कि जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर खराब है या जो हमारा पावर सप्लाई वो यहाँ पर खराब है। तो इसको मैं यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे दोनों स्ट्रिप चालू आप देख सकते हो। यहाँ पर कितना लोड ले रही है 58.2। ओके, जो कि इससे पहले भी यहाँ पर ले रही थी। अब मैं इसको यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे यहाँ पर हमारा बैकलाइट चालू नहीं हो रहा है। तो ना मैं यहाँ पर दोनों प्रॉप को पलटा देता हूँ। पलटाने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे यहाँ पर भी हमारा एलईडी स्ट्रिप चालू नहीं हो रही है। तो इसका मतलब हुआ जो हमारे नीचे की दोनों स्ट्रिप है उसमें कोई ना कोई यहाँ पर फॉल्ट है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर सिंगल बल्ब को यहाँ पर चेक करने वाला हूँ। बिकॉज दोस्तों अगर हमारा एक बल्ब यहाँ पर शॉर्ट होगा या इसमें वोल्टेज कम ज़्यादा होगा तो जो हमारा पूरा बैकलाइट है वो यहाँ पर बंद चालू होगा, जो कि यहाँ पर अभी हो रहा था। इससे पहले यहाँ पर हमारे पूरे के पूरे एलईडी स्ट्रिप यहाँ पर चालू थी बट अभी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारी नीचे की 2 स्ट्रिप यहाँ पर बंद हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर सिंगल बल्ब को चेक करने वाला हूँ। यहाँ पर तीसरा वाला बल्ब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो तीनों बल्ब हमारे यहाँ पर चालू है। देन चौथा वाले को चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर चौथा वाला भी हमारा बल्ब यहाँ पर चालू है। देन अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर पांचों बल्ब को भी चेक करता हूँ। तो दोस्तों मैं इसको यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर हमारे पांचों के पांचों बल्ब हमारे चालू है। तो ये वाली स्ट्रिप हमारी ओके है। देन यहाँ पर भी चेक कर लेता हूँ। तो एक स्ट्रिप हमारी पूरी ओके है। तो इसमें 2 सेक्शन की एक स्ट्रिप बनी थी, 2 अलग अलग सेक्शन की। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो हमारा एक स्ट्रिप यहाँ पर चालू है। देन अब मैं यहाँ पर दूसरे वाले को चेक कर लेता हूँ। तो हमारे हाफ स्ट्रिप यहाँ पर चालू है। देन अब मैं यहाँ पर नीचे वाले स्ट्रिप को भी चेक कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर रखता हूँ पॉजिटिव नेगेटिव पे। तो मैं प्रॉप को पलटा देता हूँ। पलटाने का दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे जो हमारी नीचे वाली स्ट्रिप है वो यहाँ पर चालू है, पूरे के पूरे बल्ब यहाँ पर चालू है। बट दोस्तों अब बारी आती है अदर हाफ स्ट्रिप की, यानी ये वाली स्ट्रिप की। तो मैं इसको यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। एक बल्ब हमारा ओके है। देन सेकंड वाले को चेक कर लेता हूँ, सेकंड वाला भी ओके है। देन थर्ड वाले को चेक कर लेता हूँ। तो ये यहाँ पर चालू नहीं हो रहा, आप देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों ये वाला बल्ब हमारा ख़राब है, तीसरा वाला, ये देख सकते हो यहाँ पर। ये वाला जो हमारा बल्ब है वो हमारा ख़राब है। अब मैं इसको चेक कर लेता हूँ आगे वाली स्ट्रिप को।
तो ये स्ट्रिप हमारी ओके है, ये बल्ब हमारा ओके है। देन इसको भी हम चेक कर लेते हैं, ये बल्ब भी यहाँ पर ओके है। तो जो हमारा बल्ब ख़राब है ये वाला बल्ब हमारा ख़राब है। तो दोस्तों इस कारण ही जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर बंद चालू हो रहा था। इससे पहले आपने देखा कि इसमें पूरी की पूरी यहाँ पर बैकलाइट हमारी चालू थी। तो मैंने यहाँ पर चारों स्ट्रिप को बदल दिया हूँ। बदलने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये हमारा निगेटिव वाला जो कि हमारी पावर सप्लाई में गया है, ये पहला वाला। एंड जो आगे वाला हमारा पॉजिटिव वाला जो कि यहाँ पर गया निगेटिव वाले पे, एंड ये पॉजिटिव वाला गया हमारे ये निगेटिव वाले पे, एंड ये पॉजिटिव वाला हमारा गया है ये निगेटिव वाले पे। एंड जो ये पॉजिटिव बचा है वो गया हमारी पावर सप्लाई पे, रेड वाले वायर पे। एंड जो हमारा निगेटिव वाला है पहला वाला ये भी गया है हमारी पावर सप्लाई पे, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो आप लोगों को समझ में आ गया होंगे कि आप कैसे यहाँ पर सीरीज बना सकते हो। तो दोस्तों अब हम इसको चेक कर लेते हैं एक बार बैकलाइट टेस्टर से कि जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर प्रॉपर चालू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसको मैं रखता हूँ रेड वाली प्रॉप को यहाँ पर एंड ब्लैक वाली प्रॉप को यहाँ पर। एंड यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो हमारे चारों स्ट्रिप यहाँ पर चालू हो चुकी है। यहाँ पर कितना लोड ले रही है 96 वोल्ट। तो मैंने यहाँ पर 9 बल्ब की एक स्ट्रिप का यहाँ पर यूज़ किया हूँ। इससे पहले यहाँ पर 11 बल्ब की एक स्ट्रिप थी, इसलिए यहाँ पर 115 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहा था। बट यहाँ पर अभी 96 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहा है। बट दोस्तों हमारा इन्वर्टर वोल्ट में ऑटोमेटिक यहाँ पर वोल्टेज एडजस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने ऊपर के पेपर को यहाँ पर लगा दिया और लगाने के दोस्तों मैंने इसके जो होल को थोड़ा एडजस्ट कर दिया, उन्हें ओपन कर दिया हूँ ताकि जो हमारा बल्ब है वो प्रॉपर यहाँ पर दिख सके। तो दोस्तों इतना होने का दोस्तों मैं इसको कंप्लीटली फिट करता हूँ। तो मैंने इसके बैकलाइट को लगा दिया हूँ। लगाने के बाद मैंने इसकी पूरी वायरिंग को यहाँ पर कंप्लीट कर दिया हूँ। कंप्लीट करने के बाद दोस्तों ये है इसकी पुरानी वाली बैकलाइट स्ट्रिप, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। एंड दोस्तों अब मैं करता हूँ उसको चालू करने में देखते हैं कि जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर चालू होता है कि नहीं होता, एंड जो हमारी स्क्रीन है वो यहाँ पर चालू होती है कि नहीं होती। ये आपको दिख रहा होगा रेड कलर का इंडिकेटर। तो अब मैं करता हूँ उसको स्टेप बाय स्टेप रिलीज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर चालू हो चुका है, आप देख सकते हो। ये देख पा रहे यहाँ पर हमारा बैकलाइट यहाँ पर चालू हो चुका है, यहाँ पर भी दिख रहा होगा आपको। तो दोस्तों जो हमारा फॉल्ट था मेन वो हमारे बैकलाइट में था, बट दोस्तों वो गर्म होने के बाद यहाँ पर बंद हो रहा था एंड ऑटोमेटिक यहाँ पर चालू भी हो जा रहा था। तो दोस्तों इस टाइप का फॉल्ट कभी कभी हमको देखने को मिल जाता है, बट 90% केस में क्या होता है जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर खराब निकलता है। तो दोस्तों आप लोग को भी समझ में आ गया होगा कि आप कैसे इस टाइप के फॉल्ट को रिपेयर कर सकते हो। यानी कस्टमर घर में एलईडी बंद होती है, बट जैसे शॉप में लेके आते हैं तो हमारे एलईडी यहाँ पर चालू हो जाती है। बट दोस्तों ऐसी कंडीशन में क्या होता है जो हमारा बैकलाइट है वो यहाँ पर बंद चालू होता है। तो इस कारण से क्या होता है जो हमारे एलईडी कभी बंद होती है कभी चालू होती है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर वोल्टेज की जो हमारा बैकलाइट इन्वर्टर बोर्ड है वहाँ पर कितना वोल्टेज दे रहा है हमारे बैकलाइट को। यहाँ हमारा इंडिकेटर यहाँ पर चालू हो चुका है एंड मैं इसको करता हूँ स्टेप बाय स्टेप रिलीज करने का दोस्तों यहाँ पर आप देखना हमारा कितना वोल्ट यहाँ पर शो होता है। तो रिलीज कर दिया एंड यहाँ पर आप देख पा रहे यहाँ पर 114 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहा है, 115 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहा है। तो इसका मतलब जो मेरी पावर सप्लाई है वो यहाँ पर 100% ओके है, हमारा मदरबोर्ड ओके है, हमारा डिस्प्ले यहाँ पर ओके है। जो हमारा मेन फॉल्ट था वो हमारे बैकलाइट में था, यानी वो गर्म होने के बाद कभी चालू हो रहा था कभी यहाँ पर बंद हो रहा था। तो इस कारण से क्या हो रहा था कभी कभी कस्टमर घर में यहाँ पर एलईडी चालू निकल जाती थी, कभी कभी बंद हो जाती थी। हमारे पास भी ऐसी वो जब कस्टमर हमारे पास लेके आया था तो एलईडी यहाँ पर चालू थी, बट हमने कस्टमर को बोला कि आप छोड़ दो यहाँ पर हम चेक कर लेंगे। तो हमने टेस्टिंग पर लगा के रखे, कुछ देर बाद ऑटोमेटिक हमारे एलईडी यहाँ पर बंद हो गई थी, बट यहाँ पर आवाज़ आ रही थी। तो दोस्तों इसका जो मेन फॉल्ट था वो हमारे बैकलाइट में था। तो मैं इसको मेरा कंप्लीट यहाँ पर फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद दोस्तों आपको चलो के एक बार दिखा देता हूँ। तो मैंने इसको पलटा दिया हूँ। पलटाने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर देख पा रहा हूँ ये इसका इंडिकेटर। तो इसको मैं करता हूँ स्टेप बाय स्टेप रिलीज होने का दोस्तों यहाँ पर हमारा बैकलाइट भी चालू हो चुका है, आपको नजर आ रहा होगा हल्का हल्का। एंड जो हमारा ए भी है वो भी यहाँ पर लिखा हो चुका है, आप देख सकते हो। एंड जो हमारी ब्लू स्क्रीन है वो भी यहाँ पर चालू हो चुकी है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही बताना था कि आप कैसे इस टाइप के फॉल्ट को रिपेयर कर सकते हो। यानी कभी कभी आपकी एलईडी यहाँ पर चालू हो जाती है कभी बंद हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है जो आपका बैकलाइट है या आपका कैपेसिटर भी यहाँ पर कभी कभी खराब हो जाते हैं। यानी दोनों ही कंडीशन में ऐसा होता है कि जो आपका बैकलाइट है वो यहाँ पर चालू होगा कभी बंद होगा। तो दोस्तों मैं आपको पूरा बता देंगे आप कैसे इसको रिपेयर कर सकते हो। तो बस आज की वीडियो में इतनी बताना था। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब माय चैनल ताकि मैं इसे ऑर्डर जाता रहूँगा। सो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में।